नमस्कार दोस्तों, आज हम ब्रोज़िल सिरप के बारे में बात करेंगे जो कि एक एक्सपेक्टोरेंट है। दोस्तों, एक्सपेक्टोरेंट का मतलब होता है कि जो कि हमारे फेफड़ों से और श्वास नली से बलगम को निकाल के बाहर करता है। तो इस सिरप का यही काम है, ये हमारे श्वास नली में तरल पदार्थ की मात्रा को बढ़ा देता है, जिससे जो बलगम है वो कम चिपचिपी हो जाती है और हमारी ये श्वास नली को ये स्टिमुलेट करता है ताकि वो बलगम को निकाल के बाहर फेंके। जिसके कारण इसका यूज़ जो है वो अस्थमा के पेशेंट्स में भी किया जा सकता है और जिनको ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ है, उनमें भी किया जा सकता है। उस केस में उनके धूम्रपान करने से मरीज़ के फेफड़ों में बलगम जमा हो जाती है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं, जैसे चक्कर आना, पेट दर्द होना, सर दर्द होना और नींद आना।